we revise till then. Let us see how many starts, how many joins. Sorry. Last lecture, what we last practical, what you have done until? क्या क्या सिखाया? Have you practiced it? Yes, ma'am. Insert path वगैरह सब. Okay. What are the different data structures in Python? We have seen last lecture. Sorry, last practical. Ma'am, arithmetic operations. Okay, very good. Ma'am, class type. Okay. What are the different data structures? List, tuple, dictionary. Very good. String. Very good. The string is a data type. Then your set. Okay. So this tuple. We have learned. Yes, very good. This we have learned the basic type. Now next we have seen basically one important library. जो हमने सुबह example देखा lecture में, that is import numpy as a np. तो इसमें से अब हम क्या करेंगे, numpy, matplotlib, pandas, हर एक का एक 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 एग्जाम्पल देखेंगे एंड देन वी स्टार्ट अप्लाइंग योर बेसिकली ऑन डेटा सेट. यूजिंग दिस लाइब्रेरी फंक्शंस वी कैन अप्लाई ऑन डेटा सेट. सो फर्स्ट हम वी विल सी एज टुडेज प्रैक्टिकल वी विल सी द numpy एंड यूजिंग numpy वी कैन प्लॉट द ग्राफ ऑल्सो. ओके, मीन्स यूजिंग सीबॉन लाइब्रेरी, बट दैट वी विल आई विल शो यू लेटर. First, I will show what is the numpy. Wait, I will share my screen. Okay, so this is what basically the numpy tutorial. Okay, numpy is a general purpose array processing package. It provides high performance multi-dimensional array object and tool for working this array. It is the fundamental package of scientific computing with Python. It is just like an array, and numpy is basically we can use for the matrix operations. जो मैट्रिक्स हम लिखते थे सी सी प्लस में, फॉर आई इज इक्वल टू जीरो, आई लेस देन टू, थ्री आई लेस देन थ्री, फॉर रोज एंड कॉलम्स वी हैव टू राइट ईच एंड एवरी लाइन एंड देन द पाइथन इज जनरेटेड, देन ईच एंड एवरी इंडेक्सिंग पोजिशन वी कैन मेंशन. सो दिस विल नॉट बी हैपन इन केस ऑफ योर पाइथन. देर इज अ स्पेशल फ्रेमवर्क इज ऑलरेडी देयर. देर इज अ स्पेशल पैकेज वी कैन से इम्पोर्ट numpy. सो द एरे इज अ डेटा स्ट्रक्चर where that stores the same data type. In Python, there is the main difference between arrays and lists. While Python list can contain values correspond to the different data types, and arrays can contain values corresponding to the same data type. Means list way we can stores the multiple data types, string, integer, float kind of a data type. While in array we can store integer only, character only kind of a data type. Okay, so that's the main difference between your arrays and list. You can convert your list into array also. So this is what the first write whenever we want np functions. So this is what import numpy as a np. Then this is what basically my list is created. You can convert that my list into array, and it should be the printed. This is the simple. And if you want to see the whatever the type of that particular array, that should be the nd. Array number. Then we have to multi-nested or multi-dimensional array also, means it should be a 2x3, 3x4 kind of a type also. We can store in the with the help of this np. So this is what my list one, my list two. It is just declared, and we can convert each and every list into your particularly array. So after declaring the separate list, it should be declare the one list as a single whole. Array means 1 2 3 4 5 2 3 4 5 6 9 7 6 8 9. This means the shape of array is basically your numpy array. Okay, am I audible? Okay. Yes, ma'am. Yes, sorry, because I got some call, so that's why I thought I was disconnected. Then this is what the array shape means, how many rows and how many columns. The shape function gives you, like in data frame I have also used the shape function df.shape, so that will shows you how many rows and how many columns. So here we can having how many rows and how many columns, that is 3x5. This is what the indexing, how the indexing array 3, so which number is stored at 3, that will be you can access. This is what my array 1,
this is what the basically array one colon, one colon comma start stop, and sometimes it should be the incrementing the position. जो हमने last time देखा था start stop मतलब 3:9:2 था, तो वो थर्ड से स्टार्ट करेगा, 9 तक जाके रुकेगा, बट एंड देन ऑनवर्ड्स इट विल बी टेकिंग द 2:2+2:2 करके इट विल गोइंग टू बी प्रिंटिंग. सो दिस वे दिस स्लाइसिंग इंडेक्सिंग स्लाइसिंग मतलब कोलन 1:2 सो दैट विल बी 0:1:1 एंड इट शुड बी द एंडिंग विल बी 3 सो दैट बेसिकली 3 मीन्स दिस इज 0:1:2:3 से तक वो जाता ही नहीं है, बिफोर दैट तो इट विल बी 3 एंड द सेम वे वी कैन कंसिडर इट एज अ 9:7 मीन्स कोलन बेसिकली इट विल बी टेकिंग इन टू 0:1:2:3 एंड वॉट वी कैन से 0:1 इट विल बी कंटिन्यूसली सेम वे वी कैन हैविंग इंडेक्सिंग. सो दिस वे दिस एरे इज गोइंग टू बी प्रिंटेड हिज स्लाइसिंग. Okay, so indexing ke according that slicing and dicing get performed. Slicing. Then this is the same way colon wagara deke we can perform it. This you can change it according to your. Yaha pe colon 2 hai to aap colon 2 karke dekho. 1 hai to 3 karke dekho. You can change it and you can check it. Okay, so this will be according to indexing position. But ye jo hai yaha tak wo jata nahi hai. Basically -1 position se wo it will be take the element basically. Now suppose I can change it. This we can consider as a 3. हम करके देखते हैं what will be happen. पहले मुझे सब run करना पड़ेगा. मैम. हाँ बोलो. बोलो. मैम वो जो अपना index के नीचे वाला था ना one colon वाला. हाँ. उसमें हाँ बोलो ना. First वाला column के लिए use होगा और second वाला row के लिए use होगा. हाँ ना देखते हैं ना अभी चेंज करके देखते हैं वही ना वही देखते हैं एंड थ्री अरे थ्री इंडेक्स थ्री इज आउट ऑफ ऐसा क्यों बोल रहा है आउट ऑफ वन एक्स जीरो विद द साइज ऑफ 0:3 Okay, it should be considered as a row column. Suppose I will print one. It will be printing the row. And suppose I will write. So it will be considering this way. Abhi fifth element kya aaya mera? First row and my 0:1:2 third element. Understood? This way you can access the particular element. So that's why third row is nahi tha existing. So that's why it's throwing the error. Understood? Samajh mein aaya aapko kya hua? Yes, ma'am. Array one, sorry. Ye kya kiya hai? Ye kya diya tha? Ma'am, ye 2D array mein bhi ho sakta hai kya? 2D... अबे टू डायमेंशन मतलब 2x2 ना टू रोज हो सकता है ना ऐसा कुछ नहीं है होना चाहिए बेसिकली मतलब टू डायमेंशनल मतलब आप कैसे बात कर रहे हो बेसिकली पहले एक ये देखते हैं बट नंपाई बेसिकली टू डी थ्री डी में होता है बेसिकली उसका होता है एआर वन नहीं है ये सो इट विल बी हाँ देखो पहले शायद से वो AR1 था इसकी वजह से उसने ये आंसर दिया था दिस विल बी कंसिडर्ड वन कॉलन तो उन्होंने क्या लिया है वन फर्स्ट 0:1 वन रो भी लिया है एंड इट शुड बी कंसिडर्ड एज अ वन रो टू अप टू थर्ड पोजिशन एंड दिस विल बी कंसिडर्ड वी कैन हैविंग 0:1:2:3:6 बेसिकली दैट विल बी थर्ड 0:1:2:9 ये समझ में नहीं आ रहा है कोलन ठीक है स्टार्ट एंड स्टॉप बेसिकली इतना कंसिडर करके आई विल टेल यू दिस बेसिकली इसका क्या है इट विल बी सेम एज योर स्लाइसिंग एंड डाइसिंग अकॉर्डिंग टू दैट वे ए आर वन नहीं है ए आर वन ओके सो दिस विल बी रोज एंड कॉलम्स एंड रोज में भी बेसिकली वैसा होना चाहिए राइट नाउ आई एम नॉट रिमेम्बरिंग बट जस्ट रिमेम्बर दिस देन कोलन
3 है इट विल बी गेट प्रिंटेड 100 0 1 2 3 कॉलम 3 के आगे तो कुछ नहीं है ओके हाँ तो उसके आगे के एलिमेंट्स अगर मुझे चेंज करने हैं दैट आई कैन बी टेक्ड एज अ एरे सो दैट्स व्हाई दिस विल बी शोइंग यू ओके यू कैन असाइन द वैल्यू दिस आल्सो आई विल कम इन ये भी मुझे देखना पड़ेगा बेसिकली ये 100 असाइन करने के बाद इट विल बी गेट ऑनवर्ड्स This is about explore basically value sometimes when we are having the huge data at that time less than or equal to consider karke we can find out for data analysis okay then this is what the range function okay now this range function means it should be randomly taking 0 to 9 number okay agar aap range ke liye random int function करके जो है एक function python में आता है and this range function लिखने के बाद 0 to 10 में से randomly number generate करके it will be going to be taking okay तो अभी ये देख लीजिए matter कैसे आया है sometimes it will be again run it will be going to be change okay इसको reshape किया है 2 by 5 and it will be the array 1 and array 2 को multiplication करने के बाद we can get this basically your multiplication of your matrix okay then we can having data type int you can assign that then random jo function hai aap basically random function use karke you can generate this random distribution this is called as a random distribution okay so this way random ek function hai important python mein sa that way you can and this is what the we can having the in between the range that is 4 by 4 row and columns basically and this is what the just plot graph has been plotted you just don't consider this because seaborn humne padhaya nahi hai aur na hi maine matplot aapko padhaya hai so you just perform all this function that is numpy tutorial to main na abhi ye upload kar deti hu aapke teams pe just start what I can say perform okay I will tell that both the things wait how to remember that kya tha mam ओके पहले आप ये करोगे उसके बाद मैं आपको पैंडास समझाऊं या अभी पैंडास बताऊं आपको पैंडास लाइब्रेरी स्टूडेंट्स पहले पकड़ लेते हैं पहले ये करो फिर पैंडास बताती हूं क्योंकि पैंडास के भी फंक्शन है और वो आपको रिमेम्बर करने हैं फॉर दिस ओके आई हैव अपलोडेड ऑन टीम्स एंड आई विल अपलोड इट ऑन पुणे ग्रुप्स आल्सो वेट फॉर मिनट पुणे स्टूडेंट्स I have uploaded NumPy tutorial on yours basically okay oh sorry yeah. maine cs general mein upload kar diya sorry students you got it pune mumbai both the students Are you able to see file in your file section? Mumbai, Pune. Yes, ma'am. Yes. Okay. Start performing NumPy tutorial. I will till that slicing ka main check karti. Because slicing ka rule kaise hai? According to NumPy and according to list, it will be going to be. Continuing that and minus that, that I only know.
मैम हाँ बोलो कैन यू प्लीज अपलोड दैट डॉट पी वाई यस मैम वही फॉर्मेट अलग है मैम उसका हाँ हाँ नहीं नहीं मैंने डायरेक्टली पी वाई नहीं अपलोड किया सॉरी सॉरी मैंने पी वाई डाउनलोड ही नहीं किया मैंने एक्चुअली वो आई पी वाई फॉर्म फाइल अपलोड कर दिया वेट वेट आई विल अपलोड इट इशिता चेक आई हैव अपलोडेड विराज बलजू चेक आई हैव अपलोडेड द पी वाई फाइल पुणे स्टूडेंट्स यू ऑल्सो वेट आई विल अपलोड द पी वाई पुणे स्टूडेंट्स यू गॉट इट आई हैव अपलोडेड पी वाई फाइल ऑल्सो प्रथमेश चेक इट यस मैम थैंक यू यू आर वेलकम यस मैम मिल गया ओके तो स्टार्ट परफॉर्मिंग यस यस नो इश्यूज up to 3 so that will be up to 4 correct now this 9 okay 2 sorry this will basically it will be continued okay students matlab ye 1 ke aage ki row bhi lega and uske niche wali column bhi consider karega that basically we can up to this so that's why this colon is basically ये मतलब हम इसके आगे है और ये मतलब अप टू दिस कोलन जब आगे आता है तो अप टू दैट पर्टिकुलरली एंड पीछे आता है तो स्टार्टिंग फ्रॉम दैट दिस वे वी शुड रिमेम्बर दिस विल बी द कोलन विन होल द रोज एंड होल क्या हाँ बोलो ना मैम वो एनपी टाइप करने पे एरर शो कर रहा है आप क्या करो फिर पिप इंस्टॉल आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा नंपाई शायद से क्या एरर है बताओ मुझे वो वही बोल रहा है कि नेम एरर नेम एनपी इज नॉट डिफाइंड आपने इंपोर्ट नंपाई एज एनपी किया है नहीं मैम मैंने डायरेक्ट लिखा है नहीं नहीं इंपोर्ट नंपाई एज एनपी करो ना तो एनपी का ऑब्जेक्ट हो गया ना क्रिएट पहले पैकेज का सिर्फ ऐसे लिखना पड़ेगा ना हाँ लिखना पड़ेगा इम्पोर्ट नंपाई एज एनपी तो एनपी तभी वो ऑब्जेक्ट क्रिया है एंड देन इट विल बी एक्सेसिंग टू द दैट पर्टिकुलर पैकेज सो दैट्स व्हाई द इम्पोर्ट नंपाई एज एनपी तो एनपी लिखना ही पड़ेगा आपको ओके मैम हाँ इम्पोर्ट इम्पोर्ट लिखना है और कभी भी ये फंक्शन आप करोगे तो ये फाइल्स पहले लिखनी है लाइक जावा में आप इम्पोर्ट जावा और सी में हैश इंक्लूड एसटीडीआईओ डॉट लिखते हैं वैसे ही ये एक पैकेज है NumPy का मैम वो बोल रहा है नो मॉड्यूल नेम्ड एज NumPy NumPy आप क्या यूज करो आपका स्क्रीन शेयर करो थोड़ा सा आप क्या आप कौन से इसमें कर रहे हो एडिटर में मैम आपको एक्सेस देना पड़ेगा मुझे नहीं नहीं आपका एडिटर बताओ ना मुझे पहले कौन से एडिटर में कर रहे हो आप मैंने आपको प्रेजेंटर किया है देखो यस वागीश हाँ शेयर योर स्क्रीन
आप कौन से एडिटर में कर रहे हो, पाइचाम, जुपिटर? पाइचाम में आपको शायद से इंस्टॉल करना पड़ेगा, ये मुझे ऐसा लग रहा है। मैम स्क्रीन विजिबल है मेरी? हाँ है आपका सीएम पे दिख रहा है। आप पाइचाम में कर रहे हो? यस मैम। मुझे तो ये पाइथन का लग रहा है, आइडियली का पाइथन लग रहा है मुझे, पाइचाम नहीं लग रहा है मुझे। हाँ पाइचाम कम्युनिटी एडिशन पाइथन का। आपने प्रोग्राम प्रोग्राम लिखा क्या है, दिखाओ कहाँ लिखा है वो दिखाओ। आप ऑनलाइन गूगल कोलैब पे जाओ, बेटर वे, छोड़ो ये सब। आपका इंटरनेट एक्सप्लोरर ओपन करो, ये गूगल खोलो, गूगल टैब ओपन करो, न्यू टैब, गूगल कोलैब करो, को सी एल ओ सी ओ एल ए बी। गूगल कोलैब आपका अकाउंट है ना गूगल का, उसको साइन इन हो जाओ। जुपिटर नोटबुक के जैसा है कोलैब, कोलैब का जीयूआई प्रोग्राम। मैम मेरी स्क्रीन विजिबल है? यस यस आपकी स्क्रीन विजिबल है, इसलिए तो मैं आपको बोल रही हूँ। आप बैक जाओ बैक करो, गूगल कोलैब पे जाओ ना, कोलैब पाइथन डेट ओवरऑल नोटबुक कहीं पे भी क्लिक करो, वो एक्चुअली प्रोग्रामिंग इंटरफेस चालू हो जाता है, खाली लॉगिन के लिए पूछता है। आ गया। अभी इस पे आपको प्रोग्रामिंग का नाम लिखो, कौन सा प्रोग्राम करने वाले। numpy.py लिखो। मैम numpy लिखूँ ना? हाँ numpy आपको जो देना है लिखो, ऐसा कुछ नहीं है। numpy वागीशा .py numpy 1 करो, शायद से वो केस सेंसिटिव हो तो आज में वो प्रॉब्लम नहीं देना चाहिए ऐसा। बस न्यू नोटबुक नीचे यहाँ पे अभी यहाँ पे लिखो import space numpy as a np not input np। हाँ अभी ये जो ये है ना देखो, ये इसको क्लिक करो, पॉज किया हुआ ये मेरा एरे दिख रहा है ना? नहीं आपका नहीं दिख रहा। ये उसके आगे जो ब्लैक होल है, एक पॉज का बटन है, ये यहाँ पर नहीं यहाँ पे इंपोर्ट लिखा है उसके आगे, इंपोर्ट क्या ये? हाँ उसको क्लिक करो, अभी वो रन हो जाएगा। हो गया टिक हो गया। अभी कोड न्यू टेक्स्ट कोड करो, न्यू लाइन इंसर्ट करो। हाँ अभी उस पर नेक्स्ट लाइन लिखना चालू करो, ऐसे प्रोग्रामिंग करो आप कोलैब में करो। ये ऊपर सेव नहीं किया शायद से न्यू नोटबुक आने का। अच्छा ठीक है हाँ करो, आप इससे करो, इसमें अच्छे से हो जाएगा। ओके यस ओके, और आपके ड्राइव में ऑटोमेटिकली शेयर भी हो जाएगा। ओके ठीक है, थैंक यू मैम।
वेलकम एनीवन हु डोंट नो जस्ट फॉलो दिस स्टेप्स वागीशा को मैंने अभी बताया जिनके पास नहीं तो वो कोलैब में भी कर सकते हैं ओके पानी आ रहा है